तो हेलो गाइस, हमने भंगार की दुकान में से हेयर स्ट्रेटनर लेके आई है। तो इसको हम खोल कर देखेंगे और तुम वीडियो पूरे आखिरी तक देखना। इसको हम देखेंगे खोल कर, हम इसको चेक करेंगे, इसको हम बनाएंगे। इसमें कुछ फॉल्ट दिख रहा है, इसको हम बनाएंगे। इसमें एक किट है तो इसको चेक करेंगे। या तो देखो गाइस, ये काम करने के काबिल हो गया है। तो इसको पूरा देखें, हम इसको चेक करेंगे। आप या ऐसा लाल लाइट हरा लाइट आ रहा है, इसको देखेंगे हम चेक करके। लाइक करो, फॉलो करो और सब्सक्राइब करो। हम कमेंट करना ना भूलो।